सबका पढ़ाई लिखाई जो है स्टूडेंट्स सब खाली छोड़ी बटाता है, खाली छोड़ी बटाता है। वो बताइए कोई पढ़ता है? खाली छोड़ी बटाता है। घर में चावल नहीं है, आटा नहीं है, खाली अपने चक्कर में रहता है, टाइम पास कर रहा है। हाँ? खाली छोड़ी बटाता है, खाली छोड़ी बटाता है।